दोस्तों, आज मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो मैंने अमेज़ॉन पे ऑर्डर किया था। उसका ये 1000 वॉट एम्पलीफायर है, मॉसफेट एम्पलीफायर है, जो मैंने करीबन 4000 रुपये में उसको ख़रीदा है। तो मैं अभी उसका अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ, क्योंकि कैमरे के सामने अनबॉक्सिंग करना अच्छा रहता है। अगर कोई डिफ़िकल्टी है, कोई डैमेज है तो पता चल जाता है। तो मैं उसका अनबॉक्सिंग करके मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, ये इस तरह से बॉक्स में पैक करके आता है। उसका कंपनी का नाम है परफेक्ट इलेक्ट्रॉनिक। अच्छी कंपनी है, उससे मैंने बहुत सारे ऐसे बोर्ड ख़रीदे हुए हैं। तभी मैं उसको टोटली बाहर निकाल के उसको आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, मैंने उसको पूरा बॉक्स में से बाहर निकाल दिया है। यहाँ एक साइड में 10 मॉसफेट है, 10 मॉसफेट है एक साइड में, और ये एक एक्स्ट्रा मॉसफेट है 11वां, और दूसरी साइड में 10 मॉसफेट है। और ऊपर ये सारा दिया हुआ है। ऊपर 60 वॉट ग्राउंड, 60 वॉट का ट्रांसफार्मर लगाने के लिए बोला है। बाकी ये उसका ऑडियो इनपुट है, एलआर वाला जो आता है वही। और यहाँ उसका आउट और ग्राउंड स्पीकर के लिए ये दो है। उसके कुछ डायरेक्शन उसमें नहीं दिया हुआ, कैसा करना है, इसमें कैसे लगाना है। और उसमें पूरे जो वही आते हैं वही मॉसफेट लगाए हुए हैं। तो मैं अभी उसका ऊपर से बॉक्स निकाल के आपको दिखा देता हूँ। काफ़ी हैवी है, वज़न में हैवी है, हीट सिंक भी बहुत हैवी है। तो अभी मैं उसको खोल के पूरा उसका अनबॉक्सिंग आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, इस तरह से ये लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं। ये सारे उसके नंबर है। ऐसे तो बहुत सारे वीडियो है, फिर भी मैं इतना अच्छा बता सकता हूँ इतना बताऊँगा। कोई लंबा उसमें सर्किट है नहीं, छोटा सर्किट है। बाकी तो सब ये वाइट वाले रजिस्टर और छोटा रजिस्टर है। ये बीच में कॉइल दिया हुआ है, और यहाँ इस तरह से ये दिया हुआ है 540 500 सब रेगुलर ट्रांजिस्टर दिया हुआ है। 4 प्री एम्पलीफायर बनाने के लिए, 1 2 3 4 5, जिससे प्री एम्पलीफायर बनता है उसके लिए दिए। बाकी तो सारे ये वही है। उस पर जापान लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। उसके ऊपर जापान सारे जो मॉसफेट ट्रांजिस्टर है उस पर जापान लिखा हुआ है, जो आप कैमरे में देख सकते हैं। सब पे जापान लिखा हुआ है। अभी उसका दूसरा साइड में आपको दिखा देता हूँ। दूसरे साइड में भी सारे कैपेसिटर पर, सारे मॉसफेट ट्रांजिस्टर पर जापान लिखा हुआ है। तो जो कहते हैं कि भी जापान के, तोशिबा जापान के ये मॉसफेट है, तो रियल में ये तोशिबा जापान के मॉसफेट है। हेलो दोस्तों, ये मैंने ये बोर्ड ख़रीदा था। तो अभी उसको मुझे टेस्टिंग करना है, क्योंकि अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको उसके टाइम पर
रिटर्न कर सकते हैं। तो उसके लिए मेरे पास अभी तो 60-060 का कोई ट्रांसफार्मर है नहीं, लेकिन ये 30-030 का 5 एम्पीयर या 10 एम्पीयर का ट्रांसफार्मर है मेरे पास, डेक्सा कंपनी का। तो उस पर मैं टेस्ट करके देखूंगा। और ये मेरे पास रेक्टिफायर ब्रिज है, जिसमें 10,000 mFD 67 वाट के कैपेसिटर लगाए हुए हैं। जो उसमें मैंने यहाँ एसी का कॉन्टेक्ट दिया है इस ट्रांसफार्मर से, और यहाँ से ये ट्रांसफार्मर में जाएंगे, जिसमें 60-060 लिखा हुआ है। तो 60-060 का उसको देना है। तो मैं उसमें ये पावर देख के चेक करूँगा कि डीसी कितना वोल्टेज आता है, फिर उसका पता चलेगा। तो मैं अभी उसको ऑन करके चेक करता हूँ। तो अभी ये देखो, अभी उसको ऑन कर दिया है तो ऑन हो गया है, देख लो। तो अभी उसमें 54 वोल्ट आ रहे हैं, 54 वोल्ट आ रहे हैं, और उसकी रिक्वायरमेंट 60 वोल्ट है। तो 54 वोल्ट चलेगा। लोड के बाद ये वोल्टेज कम हो गई, मुझे पता है, लेकिन टेस्टिंग करने के लिए इसके अलावा मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। और ये वायर लगाने में मुझे बहुत सोच के लगाने पड़े। जो ग्रीन कलर लगाया है वो ग्राउंड का है, जो ब्लैक लगाया है वो माइनस का है, और जो रेड लगाया है वो प्लस का वायर है। अगर उसमें उल्टा लगा देंगे तो पूरा 4,000 रुपये का बोर्ड ख़राब हो जाएगा। तो ये काम अगर करना है तो बहुत सोच के करना है। तभी मैं उसको सारा वायरिंग करके ये सब ऊपर पर मोनो साउंड बजाऊंगा। सब ऊपर का तो अभी मैं नहीं करूंगा, लेकिन मोनो साउंड में देखते हैं कि ये सब ऊपर कैसा बजता है। तो अभी बाकी का वीडियो कनेक्शन करने के बाद में चालू करूंगा। तो दोस्तों, मैंने ये यहाँ पर सारा सेट कर दिया है। बीच में जो 1000 वाट का मॉसफेट वाला एम्पलीफायर है, ये उसका AC to DC कन्वर्टर है, और उसमें मैंने ये मोनो का जैक लगा दिया है। और अभी उसमें मैं ये ऑन एंड ऑन वाला जो म्यूज़िक है उसको मोनो साउंड में ये सब ऊपर में प्ले करूँगा, क्योंकि अभी मैं सब ऊपर वाला साउंड टेस्ट करने वाला नहीं हूँ। तो अभी देखते हैं कि 30-030 के एम्पलीफायर पर, 30-030 के ट्रांसफार्मर पर ये बोर्ड कैसा वर्क करता है। उसके बाद में मैं 50-050 वाला ज़्यादा एम्पियर वाला ट्रांसफार्मर बाय करूँगा, क्योंकि मुझे अभी ज़रूरत नहीं है। मैं अभी अच्छा डील का तपास कर रहा हूँ। तो अभी ये मैं साउंड ऑन करके आपको सुनाऊँगा कि सब ऊपर में मोनो में साउंड कैसा बजता है, और स्टेरियो में भी बजा के आपको दिखाऊँगा कैसा बजता है। क्योंकि 1000 वाट है, इसलिए मुझे ज़रा सा डर लग रहा था, इसलिए मैंने इतना बड़ा सब ऊपर उसके ऊपर लगाया। साउंड चालू कर दिया है, धीरे धीरे उसका वॉल्यूम में बढ़ाऊंगा।
देखा दोस्तों आपने 1000 वॉट वाला साउंड, जोरदार वूफर को मूव कर देता है, पूरा हिला देता है, इसको पावर बोलते हैं। पूरा आधा वॉल्यूम खोला था मैंने, फिर भी उसका जो परफॉर्मेंस है वही ऐसा ही होना चाहिए। पूरा वॉल्यूम खोलने का कोई ज़रूरत भी नहीं है। तो दोस्तों दूसरा मैंने ये साउंड लगाया है, तो उसमें मैंने वोल्टेज मीटर भी ऐड किया है, तो उससे पता चलेगा कि ये कितना पावर लेता है, कितना वोल्टेज लेता है। तो अभी मैं उसको पहले से चालू करता हूँ। बेस तो बहुत बज रहा है, बहुत अच्छा बज रहा है। करीबन 10 वोल्ट जितना लेता है, बिना लोड से 59 वोल्ट दिखाता है, और लोड के साथ 48, 49 वोल्ट, 10 वोल्ट जैसा लोड लेता है। फिर भी 30 पर चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है 1000 वोल्ट का वोल्ट। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर बहुत अच्छा है, कोई हमिंग ऐसा कुछ भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आप चाहे तो 50-0-50 पर चला सकते हैं। 60-0-60 का आप लगाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम ये होगा कि ये अभी जो बाज़ार में ये कन्वर्टर मिल रहा है AC टू DC वाला, वो 60 वॉट 67 वॉट तक मिलता है। अगर आप 55 वोल्ट का लगाएंगे उसके अंदर 15 एम्पियर का, तो आपके पास वोल्टेज ज़्यादा नहीं होंगे। तो आप अगर कन्वर्टर AC से DC वाला अगर बनाना चाहे और बाय भी करना चाहे तो 10,000 MFD 100 वॉट वाला ही खरीदे तो बहुत अच्छा काम आएगा। और ये 60 वॉट पर तो बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस देगा, पूरा घर हिला देगा। और बोलते हैं घर हिला देता है, खिड़कियाँ हिला देता है, वैसा ही करेगा। तो मैं तो उसके परफॉर्मेंस से बहुत खुश हूँ।
दोस्तों ये मूवी पर कैसा परफॉर्मेंस देता है मैं आपको दिखा रहा हूँ। Fantastic. Trigger is an extension of my fan. 1, 2, 3, 4, 5. The rifle is an extension of me. 1, 2, 5, 1, 2, 5. And I'll strike you now. दोस्तों देखा आपने, ये मूवी पर तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देता है। मैंने भी पहली बार ये इतने बड़े सब ऊपर को इतनी परफॉर्मेंस में मूव होते देखा, चलो अच्छा लगा। तो दोस्तों मैंने सोचा अगर इतना सारा किया है तो मैं आपको मोनो साउंड जो रेगुलर साउंड होता है ये स्टेरियो स्पीकर पर मैं सुनाऊंगा। ये रेगुलर स्टेरियो स्पीकर है जो मैंने बनाया है, जो आपने बहुत सारे वीडियो में भी देखा है। तो उसके ऊपर मैं एक सॉन्ग आपको सुना के दिखाऊंगा। जैसे अगर आप मोनो एम्पलीफायर बनाना चाहते हैं एक चैनल वाला, तो उसके लिए ये कैसा वर्क करेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो अभी मैं ये सॉन्ग चालू करता हूँ, क्योंकि उसका वॉट बहुत ज़्यादा है इसलिए मैं बहुत ज़्यादा उसका वॉल्यूम नहीं बढ़ाऊँगा, लेकिन सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे मैं उसको आपको सुना के बता रहा हूँ। उसमें कोई बास ट्रबल ऐसा कुछ भी नहीं है। जो नेचुरल साउंड है सेल फोन के अंदर वही साउंड आपको सुनने मिलेगा। दोस्तों ये बहुत अच्छा मोनो पर बज रहा है, कोई बास ट्रबल का किट नहीं लगाया हुआ, डायरेक्ट सेल फोन से आवाज़ एम्पलीफायर में दिया है और बहुत अच्छा साउंड बजा रहा है। और थोड़ा भी आवाज़ खोलते हैं तो इतना स्पीकर तो कुछ भी नहीं है। अगर 12 इंच के 3 स्पीकर लगा दो तो अभी कम पड़ेंगे इसके लिए। और सिर्फ ये आपको ये थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, या थोड़ा ज़्यादा वोट का लगाना पड़ेगा। लेकिन 12 इंच के 2 स्पीकर लगा दो 150 वॉट के, और एक अच्छा सा मिड रेंज का लगा दो, एक ट्विटर एक स्पीकर में लगा दो, तो डीजे से भी अच्छा बजेगा और इतना उसका क्लियरिटी भी बहुत अच्छा है। तो मैंने सोचा चलो ये भी क्यों नहीं दोस्तों को दिखा दे, तो मैंने ये भी आपको दिखा लिया। तो कमेंट में जो अच्छा लगे वो लिखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। दोस्तों मैं आपको इस बोर्ड के बारे में थोड़ा जोखिम कारक है वो आपको सुना देता हूँ, पहले से बता देता हूँ ये वीडियो चालू करने से पहले, कि जब आपको इसमें पावर ऑन करते हैं, ये सब कनेक्शन हो गया है और पावर ऑन करते हैं, उसके बाद ये पूरे 4 कैपेसिटर है जो 10,000 mFD 100 वाट के कैपेसिटर है, वो बहुत पावरफुल चार्जिंग हो जाते हैं। तो गलती से यहाँ कहीं पर हाथ नहीं लगाए, वरना बहुत बड़ा झटका लग सकता है। तो चालू में कोई चीज़ में हाथ नहीं लगाए। ये डीसी करंट है, लेकिन उसका 10,000 mFD का जो झटका है बहुत भारी होता है, तो इसलिए उसको कोई चीज़ को टच नहीं करे अगर कनेक्शन चालू है। अगर उसका ये स्विच मैंने ऑन कर दिया, ये आपने देखा, ये स्विच ऑन कर दिया, देखो ये
स्विच ऑन कर दिया तो ये कैपेसिटर पूरा 100% चार्ज हो गया। अब उसको डिस्चार्ज करने में फिर 15 मिनट लगता है। तो अगर ये स्विच अभी ऑन कर दिया, देखो अभी स्विच ऑफ कर दिया उसका, फिर भी ये चार्ज है, ये फुल चार्ज है अभी। और कभी उसको डायरेक्ट वॉल्यूम से नहीं बजाए, बीच में ऐसा कुछ पोटेंशियोमीटर वाला रखे और उसके बाद उसको वॉल्यूम कम ज़्यादा करके यूज़ करे। अगर डायरेक्ट लगा दिया और पूरा ब्लास्ट हो जाएगा, 1000 वॉट डायरेक्ट स्पीकर में जाएंगे तो सेल फोन से डायरेक्ट लगाएंगे और गलती से आपने पूरा आवाज़ खोल दिया तो बहुत भारी आवाज़ आएगा। और दूसरा बात उसका ये है कि उसको कभी 100 वॉट 150 वॉट के सब वूफर है, स्पीकर है, कुछ भी साथ ये बोर्ड को बिल्कुल यूज़ नहीं करे, क्योंकि इसका जो एम्पलीफायर का पावर है 1000 वॉट का है, तो आपके स्पीकर को तुरंत ही जला देगा। तो ये पोटेंशियोमीटर लगा के कम वॉल्यूम में आप उसको यूज़ कर सकते हैं। बस मुझे आपको यही बताना था। तो अभी ये चालू में कहीं भी मैं भी हाथ नहीं लगा था, कैबिनेट में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो अभी ये चार्ज नहीं हुआ, तो अभी हाथ लगाएंगे, पिन को हाथ लगाएंगे तो अभी देखो ये है ना कितना है, बहुत पावर इसमें रहता है। इसलिए बहुत संभल के खुले में ये काम करना थोड़ा जोखमी है। और कोई बच्चे को आजू बाजू खड़े मत रहने दे और गलती से उस पर उंगली मत लगाए। थैंक यू।